पोल्ट्री बर्ड्स में बुखार बजाते खुद कोई बीमारी नहीं, ये एक अलामत है कि जानदार के साथ कुछ न कुछ गलत है। आमतौर पे इन्फेक्शन या स्ट्रेस यानी तनाव की हालत, फूला हुआ परिंदा, सुस्ती, कम भूख प्यास, झुके हुए पर, पीली या स्याह कंघी और वेटल्स, झुरझुरीदार पंख, कम अंडे, इसहाल यानी लूज मोशन, साथ अगर सांस का मर्ज हो तो मशक्कत से सांस लेना और मिलती जुलती दीगर ज़ाहरी अलामात बर्ड में बुखार के बायस दिखाई देती हैं। मुतासरा जानदार अलग करें ताकि दीगर साथी इस कैफियत में मुब्तला न हो सकें। ताज़ा साफ पानी में इलेक्ट्रोलाइट शामिल करके दें। साफ खुश्क तनाव से आजाद माहौल में रखें। इलेक्ट्रोलाइट्स के बाद मल्टीविटामिन, खास तौर पे विटामिन ए, विटामिन डी, विटामिन ई और सी फराहम करें। अगर दूसरे साथियों में तेजी से ये अलामात फैलती चली जाएं तो ये किसी मतअद्दी वबाई मर्ज की जानिब इशारा हो सकता है। आमतौर पे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस, फाउल कॉलरा, इकोलाई, वायरल बीमारियों, एनडी, न्यूकेसल डिजीज यानी रानी खेत, एवियन इन्फ्लुएंजा, पैरासिटिक इन्फेक्शंस, कॉक्सिडियोसिस यानी खूनी पेचस, वर्म्स यानी कीड़ों या सर्दी गर्मी के तनाव, गदले माहौल, गंदे पानी या खराब ग़िज़ा, खराब देखभाल के बायस पोल्ट्री बर्ड्स में बुखार जैसी सूरत हाल सामने आती है। जानदारों को आरामदेह माहौल मुहैया करें। हवा का मुनासिब बहाव यकीनी बनाएं। तंग जगह पे इजाफी चिकन्स न रखें। रोजाना सफाई सुथराई करें। डायरिया दिखाई दे तो एंटी डायरियल दवा बिला ताहिर मतलूबा मिकदार महसूस तुरानिया से दें। सांस लेने में दिक्कत का सामना हो तो एंटीबायोटिक दें। कीड़े नजर आए तो डिवर्मिंग करवाएं। बुखार से नढाल परिंदों के लिए कुदरती इलाज मुआवजा भी मौसर है, जैसा कि लहसुन, हल्दी का इस्तेमाल। साफ बर्तन में 1 लीटर ताज़ा पानी भरें। इसमें 1 चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चम्मच पिसा हुआ यानी क्रश्ड लहसुन शामिल करें और तसल्ली बख्श मिक्सिंग हल्पजीरी करें। अगर पोल्ट्री बर्ड्स में बुखार इब्तदाई मराहल में है तो हफ्ते में सिर्फ 1 मरतबा पिलाएं। परिंदों की तादाद ज्यादा है तो 2 लीटर पानी में 2 चम्मच हल्दी और 2 चम्मच क्रश्ड गार्लिक शामिल करके फ्लाक को दें। यानी अपने पास मौजूद जानदारों की तादाद और रोजाना 6 से 8 घंटों में इस्तेमाल होने वाले पानी के हिसाब से पानी, हल्दी पाउडर और लहसुन की मिकदार में कमी बेशी करें। अगर तेज बुखार है तो उस सूरत में ये आमेज़ा हफ्ते में 3 मरतबा इस्तेमाल करवाएं। अमूमन बुखार के साथ साथ सांस लेने में दिक्कत, खांसी, नज़ला, जुकाम या खराब गले जैसी सूरत हाल में घरेलू पैमाने पर रखे चिकन्स के लिए आधा लीटर साफ पानी में 1 चम्मच पल्मोनॉल शामिल करें और मुतासरा जानदारों को पीने के लिए दें। जानदारों की तादाद और रोजाना 8 घंटों में जितना पानी इस्तेमाल होता है उसी हिसाब से पल्मोनॉल सिरप और पानी की मिकदार रखें। अगर परिंदे 8 घंटों में 1 लीटर पानी पीते हैं तो इस 1 लीटर ताज़ा साफ पानी में 2 चम्मच पल्मोनॉल शामिल करें। अच्छी तरह से तसल्ली बख्श मिक्सिंग के बाद मुतासरा परिंदों को पीने के लिए दें। लगातार 4 दिनों तक पानी और पल्मोनॉल का आमेज़ा पोल्ट्री बर्ड्स को पिलाएं। मौसमियाती शिद्दत को मद्देनजर रखते हुए 4-4 घंटों के 2 पानी बनाएं। एक ही मर्तबा 8 घंटों के लिए पानी ना भरें। अचानक से दर्जा हरारत के उतार चढ़ाव के बायस जानदारों की जिस्मानी सेहत मुतासर हो सकती है और परिंदों में फ्लू, नज़ला, बुखार या खांसी की शिकायत दिखाई देती हैं। इस तरह की सूरत हाल में कोल्ड्रेक सिरप को इस्तेमाल करवाने से परिंदों को बिला ताहिर सेहतयाब किया जा सकता है। कोल्ड्रेक सिरप पैरासीटामोल, डेक्स्ट्रोमेथार्फिन हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरफेनामिन मैलिएट का मरकब है। अगर आपके परिंदे 8 घंटों में 2 लीटर पानी पीते हैं तो इस 2 लीटर पानी में 1 चम्मच कोल्ड्रेक सिरप शामिल करके हल करके परिंदों को पीने के लिए दें। यानी अगर 8 घंटों में 1 लीटर पानी इस्तेमाल होगा तो आधा चम्मच कोल्ड्रेक सिरप मिक्स करेंगे। लगातार 5 दिनों तक इसी तरतीब से
दवा को ताज़ा साफ पानी में शामिल करके मुतासरा परिंदों को दें। पोल्ट्री बर्ड्स को बुखार से राहत दिलवाने के सिलसिले में एरिनेक का इस्तेमाल मौसर तदबीर रहती है। पहले दिन 2 सीसी एरिनेक सिरप 1 लीटर ताज़ा साफ पानी में शामिल करके जानदारों को दें। 2-1 का तनासब रखें। अगले दिन 1-1 की डोज से इस्तेमाल करवाएं, यानी 1 सीसी एरिनेक सिरप 1 लीटर ताज़ा साफ सुथरा पानी। फिर यही सिलसिला परिंदों की सेहतयाबी तक जारी रखें। तेज बुखार, नज़ला, ज़ुकाम, रेशा, एलर्जी और दीगर जरासीमी बीमारियों के इलाज मुआवजा के लिए जेंटाकोम्बिसोन इंजेक्शन के इस्तेमाल से शानदार नताज सामने आते हैं। ये इंजेक्शन 2 मजबूत एंटीबायोटिक्स और 2 एजेंट्स का मरकब है। एक दूसरे के साथ मिलकर बेहतरीन नताज देने वाली 2 ताकतवर एंटीबायोटिक्स इन्फ्लेमेशन यानी सोजश के खात्मा के लिए, एक मौसर एजेंट और एक एजेंट जो एलर्जी का खात्मा करे, यानी बैक वक्त एंटीबैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटी हिस्टामिन। इस 10 ml के जेंटाकोम्बिसोन इंजेक्शन में टाइलोसिन टार्ट्रेट, डेक्सामेथासोन, जेंटामाइसिन सल्फेट और क्लोरफेनामिन शामिल हैं। मुर्गियों, परिंदों के लिए जेंटाकोम्बिसोन इंजेक्शन की मिकदार 1 ml फी 10 किलोग्राम औसत जिस्मानी वजन के हिसाब से है। मुतासरा बर्ड को लगातार 3 दिनों तक छाती में यानी पट्टे में इंजेक्शन लगाएं। 1 किलोग्राम औसत जिस्मानी वजन के परिंदे को 0.1 सीसी जेंटाकोम्बिसोन इंजेक्शन लगाएं। 1.5 किलोग्राम औसत जिस्मानी वजन के बर्ड को 0.15 सीसी और 2 किलोग्राम एवरेज वजन के चिकन को 0.2 सीसी जेंटाकोम्बिसोन इंजेक्शन लगाएं। जैसे ही आपको अपने पास मौजूद कीमती फलाक में से कोई एक भी जानदार बुखार के बायस मुतासर दिखाई दे तो वीडियो में शेयर किए गए ऑप्शंस में से किसी एक को मतलूबा मिकदार महसूस तुरानिया से इस्तेमाल करवाएं। अपने पास मौजूद कीमती चिकन्स की ज़ाहरी जिस्मानी सूरत हाल, हरकत व सकनात, बर्ताव, सरगर्मियों पे खास नज़र रखें। इस तरह से एक भी जानदार मुतासर दिखाई दे तो उसे फिलफौर अलहदा करें, मुतासर होने की वजह तलाश करें, एन इसी के मुताबिक हल निकालें। रोज़ाना की बुनियाद पे या हफ्तावार या कम व बेश 10 दिनों में एक मरतबा बर्ड सेटअप की अंदर बाहर से तसल्ली बख्श सफाई सुथराई करें ताकि मोज़रे सेहत जरसों में नुकसानदेह पैथोजन्स फलने फूलने ना पाएँ और आपका फलाक बुखार जैसी कैफियत में मुब्तला होने से महफूज रहे। जरासीम कुशी यानी डिसइंफेक्शन और बायोसिक्योरिटी मतलब चिकन्स की ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से समझौता ना करें। अपना ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।